الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى وقادة التقى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين، واضربوهم عليها وهم أبناء 10، وفرقوا بينهم في المضاجع، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. میرے محترم بزرگ دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں حضرت انسان اور مسلمان بنا کر ہمیں ذمہ دار بنایا ہے. انسان ہونے کی حیثیت سے بھی ہم ذمہ دار ہیں، اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس پر انعام یہ کہ ہم کو مسلمان اور ایمان والا بنایا، تو اس حیثیت سے ہماری ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے. اور حدیث پاک میں بھی فرمایا: کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، کہ تم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے اور ہر ایک سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جانے والا ہے. اب وہ ذمہ داریاں کیا کیا ہے؟ جو آدمی جس عہدے پر ہے، جس مرتبے پر ہے، اس مرتبے کے اعتبار سے اس سے پوچھا جانے والا ہے. اور حدیث پاک میں اس کی تفصیل آتی ہے کہ چاہے آدمی کسی چیز کا ذمہ دار نہ ہو، لیکن کم سے کم اپنے گھر کا ذمہ دار ہے، اپنے بیوی بچوں کا ذمہ دار ہے، تو اس سے اس کے بیوی بچوں کی ذمہ داری سے متعلق پوچھا جانے والا ہے. بلکہ حدیث پاک میں آگے یہ بات بھی ارشاد فرمائی کہ ہر عورت اپنے گھر کی ذمہ دار ہے، اور اس سے پوچھا جانے والا ہے اس کے اپنے عزت نفس پاک دامنی سے متعلق، اور دوسرا شوہر کے مال سے متعلق اس سے پوچھا جانے والا ہے. تو غرض یہ کہ جو جہاں پر بھی ہے وہاں اس کی ذمہ داری سے متعلق سوال ہو. اب ہم اسی کو لے کر چلتے ہیں کہ ایک آدمی اپنے گھر کا ذمہ دار ہے، تو گھر کی ذمہ داری سے متعلق کیا چیز پوچھی جائے گی؟ کہ کیا تم نے اپنے بیوی بچوں کو 2 وقت کا کھانا کھلایا کہ نہیں کھلایا، ان کے کپڑے پہنائے کہ نہیں پہنائے، کہ کیا یہ پوچھا جانے والا ہے؟ یقیناً یہ بھی پوچھا جائے گا کہ تم کو ہم نے ذمہ داری دی تھی. جیسے ایک آدمی نکاح کر کر کسی کو اپنے گھر لے کر آتا ہے، شادی کر کر لے کر آتا ہے، تو شادی کرنے کے بعد، نکاح کرنے کے بعد بیوی کی ساری ذمہ داری شوہر کی ہو جاتی ہے، تو یہ بھی پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنے بیوی کی ساری ذمہ داریاں پوری کی یا نہیں کی، یعنی کھانے پینے، علاج، پہننے وغیرہ سے متعلق پوری کی یا نہیں کی، یہ بھی پوچھا جائے گا. اور اسی طرح اس سے بڑھ کر ایک ذمہ داری، اس سے بڑھ کر ایک سوال جو اولاد سے متعلق بھی رہے گا، کہ تم نے اولاد کے لیے کھانے پینے رہنے کا انتظام کیا یا نہیں کیا. لیکن یہ چھوٹا کام ہے، چھوٹی ذمہ داری ہے، حالانکہ عام طور سے ہم اس ذمہ داری کو سب سے بڑی ذمہ داری سمجھتے ہیں اور دن رات ایک کر دیتے ہیں ان ذمہ داریوں کو، یا بظاہر دنیاوی ضروریات کو پورا کرنے میں سارا وقت ہمارا اسی میں چلا جاتا ہے. لیکن ان دنیاوی ضروریات کے علاوہ ایک اور بہت بڑی ذمہ داری جس کے بارے میں پوچھ ہونے والی ہے، وہ ہے دین سے متعلق اور آخرت سے متعلق، کہ تم نے اپنے گھر والوں کے دین کا، اپنے بیوی بچوں کے دین کا اور آخرت کی ذمہ داری کو نبھایا یا نہیں نبھایا، یہ پوچھا جانے والا ہے. کل قیامت میں اس چیز کا بھی سوال ہوگا. چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ قرآن کریم میں بھی فرماتے ہیں: یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، قو انفسکم، اپنے آپ کو بھی بچاؤ، واہلیکم نارا، اور اپنے گھر والوں کو بھی، اپنے بیوی بچوں کو بھی بچاؤ آگ سے. کیسی آگ ہے؟ کہ جس آگ کا ایندھن ہی انسان کو بنایا گیا ہے، یعنی وہ آگ بنائی گئی ہے سزا دینے کے لیے. کس کو سزا دینا ہے؟ انسانوں کی سزا کے لیے ہی
वह आग बनाई गई है और उस पर ऐसे फरिश्तों को मुसल्लत किया गया कि जो सख्त दिल भी है और जिस बात का उनको हुक्म दिया जाता है वही काम करते हैं। यानी अगर उनको सजा देने के लिए कहा गया है तब उनके दिल में जरा भी नरमी नहीं आएगी, बल्कि वो वही काम करेंगे जिनका उनको करने का हुक्म दिया गया है। तो गोया कि ये बताया गया कि ए ईमान वालों, अपने आप को भी और अपने घर वालों को भी उस जहन्नम की आग से बचाओ कि जिस जहन्नम का ईंधन खुद इंसान है, यानी उसमें उसको सजा के तौर पर डाला जाएगा और सजा के तौर पर डालने के बाद फिर वहां से छुटकारा भी नहीं है, इसलिए कि फरिश्ते उसके ऊपर मुसल्लत है कि जो किसी भी तरीके से न रहम दिली करते हैं न ही सजा में कोई कमी करते हैं। तो लिहाजा ये गोया कि यह आयत करीमा के जरिए से ईमान वालों को डराया गया और उनको मुतनब्बे और चौकन्ना किया गया कि तुम पर यह जिम्मेदारी है। क्या जिम्मेदारी है? इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि घर वालों को आग से बचाने का मतलब है कि उनको तालीम दी जाए, उनको इल्म सिखाया जाए, तो इल्म के जरिए से वो आग से बच जाएंगे। इल्म के जरिए से आग से कैसे बचेंगे? इसलिए कि जब आदमी इल्म हासिल करता है तो फिर इल्म हासिल करने के बाद उसके अंदर सूझबूझ पैदा होती है, उसके अंदर समझदारी आ जाती है, उसके अंदर शुरूर पैदा होता है, उसके अंदर हक और बातिल में, सही और गलत में फर्क करने का मलका पैदा हो जाता है। ये इल्म के जरिए से होता है। तो इसलिए कहा कि अपने आप को भी और अपने घर वालों को अगर जहन्नम से बचाना है तो उनको तालीम देना पड़ेगा और उनको इल्म सिखाना पड़ेगा। इसके जरिए से तुम भी आग से बच जाओगे और अपने घर वालों को भी आग से बचाओगे। अब वो इल्म कौन सा है? जाहिर है कि वो इल्म वह है कि जो अल्लाह तबारक तआला ने आसमान से उतारा है। तालीम तो असल वो है कि जो अलीम से मिला दे, अलीम अल्लाह की जात है, कि तालीम तो असल वो है जो रब से मिला दे। इल्म के माने जानना, किस चीज को जानना, कि सबसे पहले रब को जानना, सबसे पहले पैदा करने वाले को जानना, अपने पालनहार को जानना, ये असल इल्म है। इसी वजह से कुरान की पहली आयत में अल्लाह तबारक तआला ने इन दोनों बातों को जोड़कर फरमाया, इक्रा बिस्म रब्बिकल लजी खलक, क्या आप पढ़िए उस रब के नाम से जिसने के पैदा किया है। तो गया कि इल्म और रब का नाम साथ में जुड़ा हुआ होगा, कि ये साथ में जुड़ा हुआ जब तक रहेगा तो तालीम भी होगी और तरबियत भी होगी। वरना जो है आज का जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है इसमें बज़ाहिर पढ़ने लिखने के अल्फाज को सिखाए जाते हैं और इसमें तालीम के नाम पर बज़ाहिर पढ़ाई लिखाई तो कराई जाती है, लेकिन यहाँ से रब का नाम हटा दिया गया। रब का नाम न होने की वजह से वहां से तरबियत मफ़ूद है, तरबियत नहीं होती है, सिर्फ जो है पढ़ाया पढ़ाया और पढ़ाया जाता है और पढ़ाने के बाद एक डिग्री थमा दी जाती है और ये बात जहन में डाल दी जाती है कि इस डिग्री के जरिए से तुम्हें नौकरी हासिल करना है और नौकरी हासिल करने के जरिए जो है आपको जॉब के जरिए से अपना पैसा कमाना है, अपना जेब भरना है, अपना बैंक बैलेंस बनाना है। बज़ाहिर जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है वो सिर्फ इतनी ही बात बताता है, जबकि तालीम का मकसद जॉब या तालीम का मकसद नौकरी या तालीम का मकसद पैसा कमाना हरगिज नहीं। वरना जो है आप देखेंगे दुनिया में कितने ऐसे लोग हैं कि जो बज़ाहिर अंगूठा छाप है, बज़ाहिर कोई रस्मी तालीम उन्होंने नहीं की, लेकिन बड़े बड़े कारोबार लेकर बैठे हैं, बड़े बड़े कारोबार संभालते हैं। बल्कि अगर आप देखें इस वक्त के दुनिया के जो बड़े मालदार तरीन लोग समझे जाते हैं उनमें से बहुत से वो हैं जो कॉलेज ड्रॉप आउट है, यानी उन्होंने अपना फॉर्मल एजुकेशन या जो है ग्रेजुएशन भी पूरा नहीं किया है। तो कहने का मकसद ये नहीं कि तालीम की अहमियत को कम कराना मकसद नहीं, बल्कि ये बताना है कि तालीम की वजह से पैसा आएगा ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह तबारक तआला ने रोजी को मुकद्दर पर रखा है। अल्लाह तबारक तआला ने तकदीर के साथ रोजी को जोड़ दिया है। बल्कि अगर आप रोजी की बात करना चाहें तो रोजी को अल्लाह ने कुरान में एक तो तक़वे के साथ जोड़कर बताया है, दूसरा नमाज के साथ जोड़कर बताया है। وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ
कि जो तकवा इख्तियार करेगा अल्लाह ताला उसके लिए निकलने का रास्ता बनाएंगे और ऐसी जगह से रोजी अता फरमाएंगे जहां से उसका वहम गुमान भी नहीं होगा। और दूसरा फरमाया वअमुर अहलका बिस्सलाह वस्तबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्क़ा नहनु नरज़ुकुका वल आक़िबतु लिलतक़्वा। ऐ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नमाज का एहतमाम कीजिए, अपने घर वालों को भी नमाज का एहतमाम करने के लिए कहिए, हम आपसे रोजी कमवाना नहीं चाहते, रोजी तो हम आपको देंगे। तो लिहाजा नमाज के साथ रोजी को बताया और तक़्वे के साथ रोजी को बताया। तो इस वक्त का जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है ये आम तौर से तरबियत से खाली है, आम तौर से, इल्ला माशाल्लाह हर जगह होता है लेकिन आम तौर से तरबियत से खाली है, चाहे वो स्कूली एजुकेशन का निजाम हो या फिर आगे चलकर कॉलेज के और आगे हायर एजुकेशन का निजाम हो। तो अब सबसे पहले हमारी जिम्मेदारी ये बनती है, खास तौर से अगर अल्लाह तबारक तआला ने औलाद से नवाजा है तो हमें औलाद को कैसी तालीम देना चाहिए। असल बात तो यह है, आला तरतीब तो यह है कि आप अपनी औलाद को ऐसी तालीम दे जहां पर उनको तालीम भी हो तरबियत भी हो, जहां पर उनको दीन भी सिखाया जाए उनको दुनिया भी बताई जाए, जहां दोनों चीजें एक साथ होती हो। ये असल तालीम गाह है, ये असल दानिशगाह है कि जहां पर दुनिया भी सिखाई जाए और जहां पर आखिरत भी बताई जाए, जहां पर तालीम भी दी जाए जहां पर अल्लाह का खौफ भी पैदा किया जाए। वरना जब तालीम बगैर अल्लाह के खौफ के होती है तो आज देखिए दुनिया में जितने बड़े स्कैम्स होते हैं, जितने बड़े फ्रॉड्स होते हैं, ये आम तौर से पढ़े लिखे लोगों के जरिए से ही होते हैं, क्योंकि अल्लाह का डर नहीं, अल्लाह का खौफ नहीं। तो फिर आदमी जब अल्लाह का नहीं होता है तो फिर न वो मुल्क का होता है, फिर न वो अपने आका और मालिक का होता है, फिर न वो इंसानियत का होता है, किसी का नहीं होता। अगर अल्लाह का नहीं हो सका तो किसी का नहीं हो सकता है। तो लिहाजा ये असल तो ये है कि आदमी तालीम इस बात की दे अपने बच्चों को कि वो दीन भी सिखाया जाए और दुनिया भी सिखाई जाए। और ये गलत फहमी तो अब दूर हो जानी चाहिए कि ये दीन का इल्म अलग है, ये दुनिया का इल्म अलग है। अंग्रेजों के यहाँ पर आने से पहले ये तकसीम थी ही नहीं, ये दीन का इल्म दुनिया के इल्म की तकसीम, ये स्कूल का इल्म या मदरसे का इल्म, ये तकसीम अंग्रेजों के इस बर्रे सगीर पर आने के बाद से हुई, वरना उससे पहले तो ये तकसीम थी ही नहीं। एक ही छत के नीचे आदमी को कुरान भी सिखाया जाता था और आदमी को लिखने पढ़ने के और मजामीन भी सारे के सारे सिखाए जाते थे। इसी वजह से आज इंटरनेट का जमाना है, आप जो है मुसलमान साइंसदानों को सर्च कर कर देखें तो आप जिसकी भी तस्वीर उठाकर देखेंगे, जो भी तस्वीर आती है आपको उसमें नजर आएगा कि हर एक दाढ़ी वाला है, हर एक जो है बज़ाहिर देखने में ऐसा लगता है कि ये कोई आलिम है, ये कोई फाजिल है, हालांकि वो अपने वक्त का साइंसदान है, हालांकि वो अपने वक्त का बहुत बड़ा जो है मेडिकल साइंस का माहिर है, या फिर ये जुग्राफिया का माहिर है, या फिर मैथमेटिक्स का, रियाजी का माहिर है। ये सारे आपको ये इन्हीं तालीम गाहों के मिलेंगे जहाँ पर दीन और दुनिया एक साथ पढ़ाई जाती थी। तो लिहाजा जो है जरूरत इस बात की है कि ऐसे इदारे और ऐसे तालीम गाहों के कायम करने की जहाँ पर दीन और दुनिया एक साथ पढ़ाया जाता हो, जिसमें कोई तफरीक और तकसीम न हो। ऐसे इदारे हमारे पास मौजूद है हमारे इलाके में और हमारी बस्ती में भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। अब जरूरत इस बात की है कि हम ऐसे इदारों की कदरदानी करें। कदर क्या करना है? सबसे बड़ी कदरदानी यह है कि जानी कुर्बानी को पेश करें। जानी कुर्बानी यह है कि अपनी औलाद को ऐसी तालीम गाहों में डालकर उन पर भी रहम करें और अपनी जिम्मेदारी भी अदा करें, कि ये सबसे पहला काम है। अगर जो है हम जानी कुर्बानी नहीं दे सकते हैं, हम माली तौर पर तआवुन करने की कोशिश करें, माली तआवुन नहीं भी करते हैं तो कम से कम हिम्मत अफजाई करें कि ये जो काम हो रहा है ये अच्छा है, बेहतर है, हिम्मत अफजाई से काम लें, दुआएं करें, दुआएं दें, आखिरी दर्जे में कम से कम मोहब्बत भरी निगाह से देखें। मोहब्बत भरी निगाह से देखने वाला भी उस कार्य खैर में शामिल हो जाएगा, जो नेकी हो रही है उस नेकी में उसका हिस्सा होगा। और जो है खुदा ना खास्ता ये कुछ नहीं कर सकते हैं तो अपनी जुबानें बंद रखने की कोशिश करें कि जो ऐसे इदारों या ऐसी
ये दीनी कामों के सिलसिले में अपनी जुबानें खोलते हैं, वो अपनी दुनिया बर्बाद करें ना करें आखिरत अपनी जरूर बर्बाद करते हैं। तो लिहाजा कम से कम इन लोगों में से हम न हो जाएं, इसका ख्याल रखें। इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत में है, फरमाया कि तुम या तो आलिम बन जाओ या तो मुतअल्लिम बन जाओ, यानी सीखने वाले बन जाओ, सिखाने वाले बन जाओ, या इल्म से मोहब्बत करने वाले बन जाओ, या उलमा से मोहब्बत करने वाले बन जाओ, लेकिन पांचवा ना बनना। पूछा पांचवा क्या है, कहा कि उलमा से बुग्ज़ रखने वाला कभी ना बनना। तो लिहाजा बात यह चल रही है कि ऐसे तालीम गाहों की, ऐसे इदारों की बनाने की जरूरत है जहाँ पर दीन और दुनिया साथ में पढ़ाया जाता हो। ठीक है, अब हम दोबारा हमारी कंडीशन पर आते हैं। भाई हमारे यहाँ पर तो ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ पर तो आमतौर से स्कूल का निजाम है। हमारे यहाँ 95-96% बच्चे ये स्कूल की तरफ जाते हैं। तो फिर जो है हमें स्कूल में कौन से स्कूल का इंतखाब करना चाहिए, क्योंकि अभी जून का महीना आ रहा है और आमतौर से नए एडमिशन्स होते हैं। वैसे एडमिशन्स तो जनवरी से शुरू हो जाते हैं, लेकिन बहरहाल नया तालीमी साल जून से शुरू होता है। तो लिहाजा सवाल ये है कि हमारे पास बहुत सारे स्कूल्स हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, अब हमें कौन से स्कूल में अपने बच्चों को डालना चाहिए। तो देखिए आमतौर से हमारे यहाँ पर इंतखाब का मेयार क्या होता है कि जिस स्कूल का नाम सबसे अच्छा हो, जिस स्कूल में फीस सबसे आला ली जाती हो, जिस स्कूल का एडवर्टाइजमेंट सबसे अच्छा हो, इंफ्रास्ट्रक्चर सबसे अच्छा हो, ये तमाम चीजें बाद की है। सबसे पहले ये देखने की जरूरत है कि इस स्कूल में भेजने के बाद मेरे बच्चे का या मेरी बच्ची का ईमान और आमाल महफूज है या नहीं, कि ईमान और आमाल महफूज है या नहीं है, ये सबसे पहले देखने की जरूरत है। अगर आप हमारे इलाके में भी अगर देखें, अपनी बस्ती में भी देखें, या हमारे ये पूरे इलाके का अगर आप सर्वे करें, तो आपको बेशुमार स्कूलें मिलेंगे, बेशुमार कॉलेजेस मिलेंगे, उसमें जो है हर तरह के मैनेजमेंट के स्कूल्स मिलेंगे, मुस्लिम मैनेजमेंट के भी मिलेंगे और नॉन मुस्लिम मैनेजमेंट के भी मिलेंगे। हर एक का अपना अपना मेयार है, हर एक का अपना एक गोया की खसूसियत है कि किसी के यहाँ पर इंग्लिश की तालीम बहुत अच्छी है, किसी के यहाँ पर डिसिप्लिन बहुत अच्छा है, किसी के यहाँ पर स्पोर्ट्स पर ज्यादा तवज्जो है, किसी के यहाँ पर अलग अलग चीजें जो है, अलग अलग हर इदारे की अपनी खसूसियात होती है। लेकिन एक मुसलमान होने की हैसियत से सबसे पहले देखने की जरूरत है कि मेरे बच्चे या मेरे बच्ची का ईमान यहाँ पर महफूज है या नहीं है। देखिए निसाबे तालीम इतनी अहमियत नहीं रखता है, इस बात की ज्यादा अहमियत नहीं है कि यहाँ पर CBSE का निसाब पढ़ाया जाता है या SSC का निसाब पढ़ाया जाता है या IB का निसाब होता है, ये इतना ज्यादा अहमियत नहीं रखता। सबसे ज्यादा अहमियत ये है कि उस स्कूल का या उस इदारे का या उस कॉलेज का माहौल क्या है, या वहाँ माहौल में जो है जान माल की हिफाजत है या नहीं, इसी के साथ साथ ईमान आमाल की हिफाजत है या नहीं है, इसको देखने की जरूरत है। वरना फिर जो है हम कॉलेज के नाम पर, तालीम के नाम पर, ट्यूशन के नाम पर, एक्स्ट्रा क्लासेस के नाम पर अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को भेज तो देते हैं और हम ये समझते हैं अपना गोया के फरीजा मुकम्मल कर दिया। नहीं मेरे मोहतरम बुजुर्गों, इससे आपका फरीजा मुकम्मल नहीं होगा जब तक के आप इस बात की जांच ना कर लें और इस बात का पूरी तरह से एतमाद ना हासिल कर लें कि यहाँ जाने के बाद मेरा बच्चा और मेरा बच्ची ये महफूज है, जान माल के एतबार से भी और ईमान और आमाल के एतबार से। जहां पर आपको ये चारों चीजों की गारंटी मिल जाए, ईमान और आमाल भी महफूज है, जान माल भी महफूज है, अब आप उस इदारे में भेजें अपने बच्चों को और फिर उसके बाद, इसके बाद आप सारी चीजें देखें कि वहां की तालीम कैसी, वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा, वहां का सिलेबस कैसा और वहां के असातिज़ा कैसे, तमाम चीजें फिर उसके बाद में देखिए। सबसे पहले देखने की जरूरत यही है कि ईमान और आमाल, जान और माल ये महफूज है या नहीं है। अगर ऐसा नहीं है तो फिर मेरे मंदिर बुजुर्गों, हम अपने घरों से अपनी बच्चियों को बुरखा पहना कर तो भेजेंगे, लेकिन फिर उसके बाद के जो हालात हैं और उसके बाद माशरे में वो लोग जो निगाह डाले हुए बैठे हैं आपकी बच्चियों पर, आपके बच्चों पर, ये सिर्फ बच्चियों से मुताल्लिक नहीं है बल्कि बच्चों के लिए भी बड़े खतरात हैं, बच्चों के भी बेराह रवी की कहानियां हैं, और सिर्फ कहानियां नहीं, वाकयात है, किस्से हैं कि बच्चा जो है अभी 8वीं 9वीं में नहीं पहुंचा है कि उसको गलत संगत मिल रही है, गलत रास्ते उसको पता चल रहे हैं
आमतौर से हमारी ज़हनियत तो यही होती है कि भाई लड़के जो करें सौ खून उनके लिए माफ़ है, लेकिन लड़कियों पर सारी पाबंदियां हैं। नहीं, बल्कि जो है दोनों की जिम्मेदारी बनती है कि दोनों की सही तरबियत करना ये माँ बाप का काम होता है। तो बहरहाल, तो अब जो है एक तो ये कि हम अपने बच्चों को स्कूल्स में डालते हैं, कॉलेजेस में भेजते हैं, ठीक है, लेकिन जैसा मैंने कहा कि इस वक्त वहां पर सिर्फ तालीम पढ़ाई लिखाई हो रही है, तरबियत के नाम पर बज़ाहिर कुछ चीजें हो सकती हैं या फिर इल्ला माशाल्लाह कुछ इदारे हो सकते हैं जो इस पर काम करते हैं, वरना उमूमियत से तरबियत पर कोई तवज्जो नहीं होगी। तो अब हमें क्या करना चाहिए? अब हमें अपने तौर पर इसका निजाम बनाने की जरूरत है। अपने तौर पर कैसे बनाएंगे? ये सबसे पहले तो अपने घर में इसका निजाम शुरू हो जाए। क्या निजाम करना है? ये सबसे पहले हमारे घरों में नमाज का एहतमाम शुरू हो जाए। सबसे पहले माँ बाप नमाज का एहतमाम करने की फिक्र और कोशिश करें और बच्चों को नमाज पर लाने की कोशिश करना है। इसलिए कि अगर बच्चे हमारे नमाज पर आ गए तो कुरान का फरमान है इन्नस्सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, कि बेशक नमाज ये बेहयाई से और मुनकरात से, गुनाहों से बचाने की ताकत और सलाहियत रखती है। तो नमाज अगर जिंदगी में आ गई तो फिर खुद ब खुद बेहयाई से बचना आसान हो जाएगा। तो लिहाजा अपने घर की सतह पर हमें नमाज का माहौल कायम करने की जरूरत है। दूसरे नंबर पर अपने ही घर में सबसे पहले दीनी तालीम का निजाम शुरू करने की जरूरत है। क्यों नहीं किया जा सकता है कि घर में माँ अपने बच्चों को लेकर बैठे, बाप अपने बच्चों को लेकर बैठे और उनको दीनी तालीम जो बुनियादी चीजें हैं ये तो सिखा सकता है, ये तो बता सकता है, कुछ नहीं तो एक वक्त ऐसा हमारा तय हो कि 5 मिनट 10 मिनट जहां पर हम जो है अपने बच्चों को लेकर किताबी तालीम करें, चाहे जो किताब समझ में आती है, जिस किताब में अल्लाह रसूल की बातें कही गई है उस किताब को लेकर बैठे और जो है थोड़ी देर तालीम करें, थोड़ी देर मुजाकरा करें अपने बच्चों के साथ, उनको दीन समझाएं, उनको तहजीब समझाएं, उनको अपने आबाव अजदाद के किस्से सुनाएं, अपने खानदान की बातें बताएं, कुछ ना कुछ करें, लेकिन एक माहौल बनाए अपने घरों में कि जहां पर उनको जो है दीनी तालीम और तरबियत कुछ ना कुछ मिलती रहे। फिर उसके बाद तीसरे नंबर पर आता है कि अपने बच्चों को थोड़ा सा और ज्यादा दीनी तालीम देने की जरूरत है, तो उनके लिए मकातिब का इंतजाम करना, कि मकतब का इंतजाम करना जिसमें बाकायदा तमाम चीजों का एहतमाम हो, कुरान के सीखने सिखाने का भी एहतमाम हो और दीन की बुनियादों को भी बताया जाता हो कि नमाज क्या है, रोजा क्या है, हज क्या है, जक़ात क्या है। देखिए, अगर हमने बचपन से अपने बच्चों को ये चीज नहीं बताई तो जैसे मैंने कहा कि तालीम तो हम दे रहे हैं लेकिन उस तालीम के नाम पर जो गुमराही आ रही है, उस तालीम के नाम पर जो बेहयाई आ रही है, उससे रोकने का आपने कोई निजाम नहीं बनाया, तो फिर जाहिर है कि ये बच्चा और ये बच्ची अपने जान माल से भी जाएंगे और अपने ईमान और आमाल से भी निकल जाएंगे। और फिर जब इस तरह के वाकयात होते हैं तो फिर जो है वावेला मचता है और फिर जो है हाय तौबा हो जाती है कि ये क्या हुआ, और फिर उसके पीछे सब लोग लग जाते हैं, फिर बताते हैं कि ये साजिशें हैं, ये जो है लव ट्रैप है या लव जिहाद है, पता नहीं अलग अलग नाम उसको दिए जाते हैं, लेकिन सही मानों में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं हमारी तरफ से इसमें कमी रही है, कोताही रही है, तब जाकर ये हालात और मसाइल पैदा हो रहे हैं। तो लिहाजा बाद में चलकर ये पैदा ना हो उसके लिए आज चौकन्ना होने की जरूरत है, आज फिक्रमंद होने की जरूरत है। और बहैसियत माँ बाप और वालिदैन हमारी जिम्मेदारी है कि हम इस दीनी जिम्मेदारी को पूरा करें। वो क्या जिम्मेदारी है? कि जहन्नम की आग से बचाना। जहन्नम की आग से बचाने का रास्ता तालीम है। देखिए, इस्लाम ये वाहिद मजहब है, इस्लाम वाहिद मजहब है जो ये कहता है कि तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल मुस्लिम, कि हर मुसलमान पर इल्म का हासिल करना फर्ज है, कि ये हमारा मजहब है जिसने इल्म हासिल करने को, तालीम को फर्ज करार दिया। आज की दुनिया जो बहुत ज्यादा महजब अपने आप को कहलाती है, बहुत ज्यादा इंटेलेक्चुअल कहलाती है, जिसमें बहुत ज्यादा ह्यूमन राइट्स का एहतमाम होता है, तो अक्वामे मुत्तहिदा का चार्टर उठाकर देखें तो वो ये कहता है कि तालीम हर इंसान का हक है, फंडामेंटल राइट है। तो देखिए, अक्वामे मुत्तहिदा कहती है कि तालीम हर इंसान का बुनियादी हक है और इस्लाम कहता है कि तालीम हर मुसलमान पर फर्ज है,
हक में और फर्ज में बड़ा फर्क है कि हक आदमी छोड़ सकता है। एक आदमी एक प्रॉपर्टी का हकदार है लेकिन वो कहता है नहीं, मैं अपने भाई बहनों को दे देता हूँ, मुझे कोई हिस्सा नहीं चाहिए, तो इस आदमी को महान समझा जाता है और ये आदमी इस पर कोई मलामत नहीं बल्कि ये बहुत अच्छा इंसान है कि उसने अपना हक छोड़ दिया। लेकिन अगर कोई फर्ज छोड़ दे, नमाज फर्ज है, अगर कोई फर्ज छोड़ दे तो ये अच्छा इंसान नहीं हो सकता है बल्कि इस पर इसकी गिरफ्त होगी, दुनिया में भी मलामत होगी, आखिरत में भी गिरफ्त होगी। तो आप देखें दोनों में फर्क। इस्लाम कहता है तालीम फर्ज है और दुनिया कहती है तालीम हक है, तो किसने ज्यादा तालीम को अहमियत दी? तो तालीम को अहमियत इस्लाम ने दी है। तो लिहाजा जिसके बारे में शुरू में बताया कि हमारे यहाँ पर तालीम तरबियत के साथ है, हमारे यहाँ पर तालीम अल्लाह के नाम के साथ है, हमारे यहाँ पर दीन और दुनिया एक साथ है, इनमें फर्क नहीं है। लेकिन बहरहाल चूंकि अब हालात ऐसे हैं तो अब हमें जो करना है उसके बारे में थोड़ी बहुत तफसीलात बताई है कि सबसे पहले अपने घर से तरबियत को शुरू करना है, अपने घर से दीनी तालीम को शुरू करना है, फिर मकातिब के निजाम को मजबूत करने की जरूरत है। ये देखिए, एक तो ये कि दीनी तालीम के लिए हमने किया कि भाई फला हाफिज साहब को, फलाना मौलाना साहब को हमने बुलाया अपने घर में और घर में बुलाकर हमने तालीम दे दी। देखिए, नहीं होने से तो बेहतर ये है कि आप इस तरतीब पर तालीम दे दे, नहीं होने से बेहतर है। लेकिन आमतौर से इस तरह के ट्यूशन वाली जो तालीम है, दीनी तालीम आमतौर से, इसके बहुत अच्छे नतीजे सामने नहीं आते हैं। ज्यादा अच्छे नतीजे सामने आते हैं मकातिब के निजाम के जरिए से, कि बाकायदा इज्तिमाई निजाम हो, मस्जिद के तहत हो, मस्जिद के इंतजामिया उसकी निगरानी करे और मस्जिद के असातिज़ा उस पर मेहनत करे और एक जो है माहौल में लाकर बच्चों को सिखाया जाए। तो माहौल में जब लाकर बच्चों को सिखाया जाता है तब जाकर उसके असरात ज्यादा अच्छे होते हैं और ज्यादा दूर तक वो असरात काम देते हैं। वरना इस तरह के वाकयात सामने हैं कि अगर मकातिब के निजाम को मजबूत नहीं किया गया तो जो है हमारे बच्चे, हमारी बच्चियां ये तालीम तो हासिल कर लेते हैं लेकिन उनके जहन और दिमाग में शैतान की तरफ से इस्लाम के बारे में बहुत सारे वसवसे खड़े हो जाते हैं और बाज मरतबा वो बोलते नहीं है बल्कि बज़ाहिर तो वो नमाजें भी पढ़ते हैं, रोजा भी रखते हैं और तमाम बज़ाहिर मुसलमानों के काम भी करते हैं लेकिन उनका जहन, उनके जहन बेशुमार इश्कालात अपने अंदर लिए हुए होता है कि ये ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है, बल्कि खुदा की जात पर और खुदा के वजूद पर भी एतराजात हो जाते हैं। लेकिन चूंकि माहौल ऐसा है कि किसी को पूछ नहीं सकते, पूछने की हिम्मत नहीं, किसी को पूछे तो शायद सही से जवाब न मिल सके, तो लिहाजा इस वजह से वो अंदर अंदर रहते हैं। लेकिन आप याद रखें कि इर्तिदाद जो आता है सबसे पहले जहनी और फिक्री इर्तिदाद आता है। आदमी सबसे पहले जहन से और अपनी फिक्रों से सबसे पहले इस्लाम से दूर होता है, फिर उसके बाद आमाल का इर्तिदाद आता है, फराइज को छोड़ने लगता है और फिर उसके बाद जुबान का इर्तिदाद आता है कि आदमी जुबान से कहकर इस्लाम से निकल जाता है, नऊज़ुबिल्लाह। तो लिहाजा जो है मकातिब के निजाम को मुरत्तब और मुनज़्ज़म करने की जरूरत है, फिर उसके आगे चलकर मस्जिद का जो माहौल है या मस्जिद के अंदर जो आमाल चलते हैं, जो दावत के आमाल चलते हैं, मस्जिद की आबादी की फिक्रें होती हैं, तो हमारे बच्चे ये दावत और तबलीग में अपना वक्त लगाएं कि दावत के काम में जब अपना वक्त लगेगा तो खुद उनके अंदर फिक्रें पैदा हो जाएगी ईमान और आमाल से मुतालिक। जब खुद फिक्रें पैदा हो जाएगी फिर आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब जो है गोया के जैसे गाड़ी स्टार्ट हो गई है, अब वो गाड़ी खुद ब खुद चल पड़ती है। तो ऐसे ही जब तक बच्चों के अंदर शुरूर ना आ जाए, जब तक बच्चों के अंदर खुद से अपने ईमान की, अपने आमाल की, अपने नमाज की, अपने रोजों की फिक्रें पैदा ना हो, तब तक माँ बाप को उन पर नजरें भी रखनी पड़ेगी, निगरानी भी रखनी पड़ेगी, माहौल भी देना पड़ेगा और उस तरह की तालीम भी देनी पड़ेगी। तब जाकर ये बच्चों की जो जिम्मेदारी है हमारी पूरी होगी और फिर जो है तब जाकर ये बच्चे दुनिया में भी हमारे लिए आंखों की ठंडक का सामान बनेंगे। वरना खुदा नखास्ता अगर हमने इन चीजों पर तवज्जो नहीं दी तो बातिल तो अपना काम कर रहा है, बातिल हर रास्ते से घुसने की कोशिश कर रहा है और बज़ाहिर हमने तो अपने घरों के दरवाजे बातिल के लिए खोल रखे हैं, जहाँ से बेहयाई, बेदीनी और इसी तरह जो है गुनाह का माहौल ये हमारे घरों में आ रहा है, हमारे दिलों में उतर रहा है। तो इसलिए जरूरत इस बात की है कि ये जो वाकयात और मसाइल सामने आ रहे हैं तो उसके पीछे तालीम का फुकदान है, तरबियत का ना होना है,
दीन को न समझना है और अंदर से दीन को न अपनाना है, ये तमाम इसकी वजूहात है। इस पर जो है इंफरादी तौर पर भी मेहनत और काम करने की जरूरत है और इज्तिमाई तौर पर भी जो बस्ती के जिम्मेदारान हैं, ये किसी भी तरह से अल्लाह ने उनको बाहैसियत या जी वजाहत बनाया है, उनकी जिम्मेदारी है कि जैसे अपने अपने घर के माहौल को पाक साफ करें, ऐसे ही अपनी बस्ती के माहौल को भी पाक साफ करने की फिक्रें और कोशिशें करें। अल्लाह तबारक ताला हम सब के लिए अपने ईमान पर हमें जमना और ईमान पर इस्तेकामत अल्लाह तबारक ताला अता फरमाए और हमारे आने वाली नस्लों को भी अल्लाह तबारक ताला ईमान और आमाल पर कायम फरमाए और तालीम और तरबियत के सही निज़ाम को अल्लाह तबारक ताला हमारे लिए आसान फरमाए। कहने सुनने से ज्यादा अमल की तो